चाशनी अब तैयार हो चुकी है और मैंने जो पहले से अदरक का पेस्ट और ये काली मिर्च का पाउडर को आपस में भून लिया था। अब इसको इस चाशनी में मिला करके इसको पूर्ण अच्छी तरह से मिक्सअप कर देते हैं। तो ये लगभग अब आपका खांसी की दवा तैयार हो चुकी है। ये इस तरह से अपन मिला दिए इसको इस तरह से और सबको मिला करके मिक्सअप कर देंगे इस तरह से। ये खांसी की दवाई लगभग तैयार हो चुकी है।